क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल कौन सा है? ये है अमेज़न रेन फॉरेस्ट, जो 9 देशों में फैला है और इतना घना है कि कई जगह सूरज की रोशनी जमीन तक नहीं पहुंचती। ये जंगल दुनिया की लगभग 20% ऑक्सीजन बनाता है और हर दिन नई प्रजातियां खोजी जाती हैं। लाखों जीव जंतु आज भी इंसानों के लिए अज्ञात हैं। यहाँ ऐसे मेढक पाए जाते हैं जिनका जहर इंसान को सेकंडों में मार सकता है और दुनिया का सबसे बड़ा सांप एनाकोंडा भी यहीं पाया जाता है। इस जंगल के बीच बहती है अमेज़न रिवर, जो दुनिया की सबसे विशाल नदी है। यहाँ आज भी ऐसी जनजातियाँ रहती हैं जिनका आधुनिक दुनिया से कोई संपर्क नहीं है। लेकिन हर साल हजारों पेड़ काटे जा रहे हैं और यह जंगल तेजी से खत्म हो रहा है। अगर यह खत्म हुआ तो पूरी दुनिया प्रभावित होगी। सब्सक्राइब फॉर मोर।